कहानी रिश्तों में प्यार। रिश्ता एक पोटली की तरह होता है। जब वह बंधा रहता है तो सब एक होते हैं और जैसे ही वह पोटली खुल जाती है सारे रिश्ते बिखर जाते हैं। रिश्ते को निभाना किसे कहते हैं यह रानी से जाने। रानी अपने माँ की लाडली बेटी है। वह हमेशा अपने माँ को कहती है, माँ मैं तो बस आपकी रानी हूँ। उसकी माँ उसे छेड़ने के लिए कहती थी कि जब कोई राजकुमार घोड़े पर सवार होकर आएगा तो तुम उसके दिल की रानी बन जाओगी। अब यह बताओ कि एक रानी किस किस के साथ रहेगी। रानी कहती है कि वह सिर्फ अपने माँ के साथ रहेगी। यह माँ बेटी का रिश्ता उसके आसपास के सभी लोग जानते थे कि इन दोनों माँ बेटी की जान एक दूसरे में बसती है। बेटी बड़ी हो गई है और वह शादी के लायक हो गई है। यह सब कुछ सोचकर रानी के माता पिता ने उसकी शादी करवा दी। रानी का विवाह एक ऐसे परिवार में हुआ जहाँ लोग रिश्ते नाते बहुत अच्छी तरह से समझते थे। यह जानकर रानी को बहुत अच्छा लगा, पर कहीं न कहीं वह इन रिश्ते नातों में ऐसी उलझ गई कि उसने अपनी माँ की ओर ध्यान नहीं दिया और उसकी माँ उसे हर घड़ी याद करती। रानी कई दिनों बाद अपने मायके आई है। सब लोग बहुत खुश हैं और माँ की खुशी का तो ठिकाना ही नहीं है। वह बहुत खुश थी कि उसकी बेटी आई है और कुछ दिन रहकर ही जाएगी। जब रानी ने अपनी माँ को यह कहते हुए सुना तो वह अपनी माँ को बता नहीं पाई कि वह आज रात को ही निकलने वाली है और वह अपने सास के निर्देशों का पालन करने में चूक जाती है। और जब वह कई दिनों बाद अपने ससुराल वापस जाती है तो उसके और उसकी सास के रिश्ते में खटास आ जाती है। फिर भी रानी अपनी पूरी कोशिश करती है और अपनी सास को एक भी शिकायत का मौका नहीं देती। लेकिन रानी अपने रिश्ते को संवारने के बदले उलझा रही थी। वह समझ नहीं पा रही थी कि माँ और सास के रिश्ते को कैसे संभाला जाए। वह अपने रिश्ते को संभाल रही थी, उनमें प्यार की ज़रूरत है। वह समझ नहीं पा रही थी। यह ना समझ उसके लिए बहुत सारी परेशानियां पैदा करने वाली है। रिश्ते बहुत कमज़ोर हो जाते हैं जब वह उलझ जाते हैं। रानी की सास और माँ दोनों बहुत बीमार थे। उन दोनों की हालत बहुत गंभीर थी। रानी उलझ सी गई थी। एक शाम रानी की माँ और उसकी सास का निधन हो गया। रानी ने अपनी ससुराल में रहकर अपनी सास को अंतिम विदाई दी और वह अपनी माँ के अंतिम दर्शन भी नहीं कर पाई। रानी ने अपने रिश्ते को समय दिया लेकिन प्यार नहीं। धन्यवाद।